सकते हो ये इंटर का कीबोर्ड है और इसका मॉडल जो है टाइपमेट प्रो यूएसबी कंप्यूटर कीबोर्ड एंड माउस, मतलब कॉम्बो है, इसमें कीबोर्ड भी है माउस भी है। और इसका एमआरपी का जब बात करूँ, यहाँ पे देख सकते हो कि एमआरपी जो लिखा है यहाँ पे 995 का एमआरपी दिया है और मार्केट में लगभग आप 400 से 600 तक ये मार्केट में अवेलेबल है। ठीक है, और इसके साथ 1 साल का वारंटी भी रहता है कंपनी की तरफ से। अभी इसको अनबॉक्सिंग करता हूँ और अनबॉक्सिंग करके क्या क्या दे रहा है कंपनी ये आप लोग को दिखाता हूँ। ठीक है, तो ये देखिए बढ़िया सा एक कीबोर्ड है और इसके साथ क्या दे रहा है, एक लंबा सा वायर दे रहा है और इसके दे रहा है एक कुछ हिलने जुलने का कीबोर्ड है, क्योंकि ये थोड़ा टेढ़ा करके भी टाइप कर सकते हो ये। ठीक है, और वायर तो बढ़िया दे रहा है। ठीक है, ये 1.5 मीटर का तो हो ही जाएगा। ठीक है, और बढ़िया बटन है और ये सॉफ्ट है ना, नरम, एकदम नरम। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो ये बढ़िया माउस है, इसका हाथ बहुत बड़ा है, इसका ग्रिप इजीली आ जाएगा। ठीक है, देखो ऐसे ग्रिप में आ गया है। ठीक है, ये केबल भी 1.5 मीटर का दे रहा है। ओके, और ये आप देख सकते हो इसका नेम डेल भी याद है और की वारंटी का सील यहाँ पे चिपका है। तो मस्त है, आप ये सस्ते में कॉम्बो लेना चाहते हो ये बाय कर सकते हो। धन्यवाद, गुड बाय।